क्या तुम जानते हो कि फज्र की नमाज छोड़ने वालों के साथ शैतान पूरी रात क्या करता है? जानने से पहले अगर आप भी सवाब की नियत से लाइक करके कमेंट में लिखेंगे माशाअल्लाह, तो इंशाअल्लाह आपको भी सवाब मिलेगा। नंबर 1, शैतान का पेशाब। नबी ने फरमाया, शैतान तुम्हारे कान में पेशाब कर देता है जब तुम बिना फज्र पढ़े सोते रहते हो, यानी तुम गफलत, सुस्ती और बर्बादी की जिंदगी जी रहे होते हो। नंबर 2, अल्लाह की हिफाजत से महरूमी। जो फज्र पढ़ता है वो अल्लाह की हिफाजत में होता है। सोचो, अगर तुमने फज्र छोड़ दी तो अल्लाह की हिफाजत भी छोड़ दी, फिर तुम्हारी हिफाजत कौन करेगा? नंबर 3, मुनाफिकों की पहचान। फज्र और ईशा की नमाज मुनाफिकों पर सबसे ज्यादा भारी होती है। क्या तुम्हें यकीन है कि तुम इस लिस्ट में नहीं हो? अब फैसला तुम्हारे हाथ में है। नींद की मिठास चाहिए या बर्बादी से निजात?